अगर तुम्हारे घर में एक गुड़िया है जो हमेशा एक ही जगह रखी जाती है, लेकिन हर सुबह उसकी जगह थोड़ी सी बदल जाती है, तो समझ लो वो अब सिर्फ खिलौना नहीं रही। अब इन नियमों को ध्यान से मानो, क्योंकि ये तुम्हारा आखिरी मौका है। नियम 1, अगर रात को 3 बजे अलमारी का दरवाजा अपने आप खुल जाए तो मत देखना अंदर कौन है। जो भी दिखेगा उसका चेहरा इंसानी नहीं होगा। नियम 2, अगर गुड़िया तुम्हारे बेड के पास बिना हिले बैठी मिले, उसे मत छूना। वो देख रही है किस पल तुम पलकों में डर दिखाओगे। नियम 3, अगर तुम्हें एक दिन उसकी आंखें झपकती दिखें, घर में जितने भी आईने हैं फोड़ दो। अब वो सिर्फ रिफ्लेक्शन में आती है और पीछे से वार करती है। अंतिम नियम, अगर वो तुम्हारे कान में धीरे से कहे अब मेरी बारी है, तो घर छोड़ दो, वरना अगली सुबह लोग तुम्हारे घर में सिर्फ एक नई गुड़िया पाएंगे जिसके बाल तुम्हारे जैसे होंगे।